الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق اے أهل الكتاب نہ تم غلو کرو اپنے دین میں ولا تقولوا على الله إلا الحق اور نہ تم کہو اللہ پر مگر حق انما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته سوائے اس کے کہ نہیں مسیح عیسیٰ بن مریم اللہ کے رسول ہیں وکلمته اور اللہ کا کلمہ ہے القاها الى مریم جو ڈالا اللہ نے الى مریم مریم علیہ السلام کی طرف وروح منه اور روح ہے اللہ کی طرف سے فآمنوا باللہ ورسوله پس ایمان لے آؤ ساتھ اللہ کے اور اس کے رسولوں کے ولا تقولوا ثلاثة اور نہ تم کہو تین انما الله انتهوا خيرا لكم بعض آ جاؤ یہ زیادہ بہتر ہے تمہارے لیے انما الله اله واحد سوائے اس کے کہ نہیں اللہ وہ ایک ہی معبود ہے له ما في السماوات وما في الارض سبحانه ان يكون له ولد وہ پاک ہے یہ کہ اس کے لیے ہو اولاد له ما في السماوات وما في الارض اسی کے لیے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے وکفا باللہ وکیلا اور کافی ہے اللہ تعالی کارساز بگڑی بنانے والا تو اس آیت کریمہ میں اہل کتاب سے خطاب ہے اہل کتاب یہود و نصارہ دونوں کو کہتے ہیں تو یہاں ویسے چونکہ آگے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا اور عیسائیوں کا ذکر ہے تو گویا کہ یہاں بطور خاص عیسائیوں کو مخاطب کیا جا رہا ہے ویسے یہ حکم عام ہے یہودیوں کے لیے بھی عیسائیوں کے لیے بھی مسلمانوں کے لیے بھی سب کے لیے تو اللہ تعالیٰ یہاں عیسائیوں کو مخاطب کر کے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں لا تغلو فی دینکم اپنے دین میں غلو نہ کرو اور غلو کے بارے میں بات ہو چکی ہے پچھلے لیکچر میں کہ اپنے دین کے بارے میں حد سے بڑھ جانا چاہے وہ افراط میں انسان آگے بڑھ جائے زیادتی میں چاہے وہ تفریط میں آگے بڑھ جائے یعنی کمی میں یعنی ہمارے دین کے احکامات وہ ان میں میانہ روی ہے اللہ تعالیٰ نے شدت نہیں رکھی زیادہ اللہ تعالیٰ نے دین کے احکامات درمیانے رکھے ہیں اب آپ دیکھیے مثال کے طور پر اگر خرچ کرنے کی بات ہے اب خرچ کرنا کتنی بڑی نیکی ہے اللہ کے راستے میں اللہ اس کو کہتے ہیں کہ یہ گویا کہ انسان اللہ کو قرض دیتا ہے بیٹا محمد جا کے بیٹھنا اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی گویا کہ انسان اللہ کو قرض دیتا ہے اور قرض کرنا اتنی بڑی نیکی ہے صدقہ کرنا اللہ کے راستے میں دینا کہ حدیث مبارکہ میں ہے کہ اتقوا النار ولو بشق تمرة آگ سے بچو اگرچہ کھجور کا ٹکڑا دے کر ہی کیوں نہیں تو ایک بندہ کھجور کا ٹکڑا کے برابر اگر صدقہ کرے خلوص کے ساتھ ایک پوری کھجور بھی نہیں تو انسان اپنے خلوص کی بنا پر اللہ اگر اس کو قبول کر لے تو اس کی وجہ سے انسان آگ سے بچ سکتا ہے اور صدقہ انسان کو قبر کے عذاب سے قبر کی گرمی سے اور آخرت کا جو عذاب ہے تو اس سے محفوظ رکھتا ہے انسان قیامت کے دن اپنے صدقے کے سائے تلے ہوگا تو صدقہ کرنا اتنی بڑی نیکی ہے لیکن آپ دیکھیے کہ صدقہ کے معاملے میں بھی اللہ رب العالمین نے شدت سے منع فرمایا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ولا تجعل يدك مغلولة الى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا کہ نہ تو یعنی بخل کرو
के वला तजअल यदक मगलूलतन इला उनुकिका, सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 29। और ना आप करें अपने हाथ को बंधा हुआ, इला उनुकिका अपनी गर्दन की तरफ, अपने हाथों को ऐसे ना कर दें, ये बुखल की तरफ इशारा है। वला तबसुतहा, और ना अपने हाथ को फैला दें, कुल अलबस्ती पूरी तरह फैला देना, यानी ज़्यादा सदका कर देना। फ़तक़ुदा मलूम महसूरा, कि फिर तू बैठा रहे मलामत ज़्यादा और हसरत ज़्यादा। ये ना हो कि तुम ज़्यादा खर्च कर लो, बाद में तुम्हारे पास अपनी ज़रूरत का भी मौजूद ना हो और तुम्हें अपनी ज़रूरत के लिए लोगों के सामने हाथ फैलाने पड़ें, और फिर तुम बाद में मलामत करो अपने आप को और अपने आप पे हसरत करो, मैंने ज़्यादा सदका क्यों कर दिया, मैंने ज़्यादा खर्च क्यों कर दिया। तो देखिए, यानी ये नेकी का काम है, कितनी बड़ी नेकी सदका करना। लेकिन इस मामले में भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शिद्दत से और इसराफ से मना फरमाया। एक आयत में फरमाया कि वल्लदीन, नेक लोगों की सिफात में, वल्लदीन इज़ा अनफ़कू लम युसरिफू व लम यक़तुरू व काना बैन ज़ालिक क़वामा। अल्लाह के बंदे नेक लोग वो हैं जब वो खर्च करते हैं तो इसराफ़ नहीं करते और कमी भी नहीं करते। तो यानी बाकायदा सदका करने में, इंसान ज़्यादा सदका करे, बाद में अपने लिए, इंसान के लिए मुश्किल हो, अपनी ज़रूरियात पूरी ना हो, फिर इंसान, उसके दिल में सदक़े के बारे में बुरे बुरे ख्याल आए, फिर इंसान हसरत करे, मलामत करे अपने आप को, तो ये फिर इसराफ बन जाता है। यानी सदक़े में भी इसराफ होता है। और कमी भी ना करो, वकाना बैन ज़ालिक क़वामा, दरमियाना दरमियाना रास्ता इख्तियार करो। इसी तरह देखिए, नमाज़ पढ़ना कितनी नेकी, कितनी बड़ी नेकी है, ख़ास तौर पर रात की नमाज़ वगैरह। तो अब सूरह बनी इसराइल में ही अल्लाह ताला फरमाते हैं, वला तजहर बिसलातिका वला तुखाफित बिहा वब्तगी बैन ज़ालिका सबीला। अपनी नमाज को ज़्यादा बुलंद आवाज़ से भी ना पढ़ो। इंसान रात को नमाज़ पढ़े बुलंद आवाज़ से, तो अगर वो लोगों को जगाए और लोग भी उसके साथ तहज्जुद पढ़ें, रात की नमाज़ पढ़ें, तो अच्छी बात है। लेकिन अगर लोग नहीं जागते, इंसान ज़बरदस्ती तो नहीं जगा सकता। इंसान ऊंची आवाज़ से पढ़ना शुरू कर दे, लोग भी डिस्टर्ब हों, तो फरमाया ये कोई नेकी नहीं है। अपनी नमाज़ बुलंद आवाज़ से ना पढ़ो। वला तजहर बिसलाती का वला तुखाफित बिहा, बहुत हल्की आवाज़ में भी ना पढ़ो, इंसान को ख़ुद भी सुनाई ना दे। वब्तगी बैन ज़ालिक सबीला, दरमियानी रास्ता इख्तियार करो। मैं बताना ये चाह रहा हूँ कि ये मियाना रवि दुनियावी मामलात में, दीनी मामलात में, ये हमें इख्तियार करने का हुक्म है। तो ये गुलुब से इंसान अल्लाह के किसी हुक्म को ही, अल्लाह के किसी हुक्म में ही गुलुब शुरू कर दे, तो ये भी पसंदीदा नहीं है, चाहे वह अल्लाह का हुक्म ही क्यों ना हो, तो गुलुब पसंदीदा नहीं है। अब नबियों का मुकाम है, अलिया का, उलमा का मुकाम है। अब उस मकाम के अंदर गुलुब करके उन्हें अल्लाह का शरीक बना देना, नबियों को, वलियों को, या फिर उलमा को उनके मकाम पे गुलुब करके उन्हें नबी बना देना, उन्हें नबियों का दर्जा दे देना, हलाल और हराम का हक दे देना, उन्हें मासूम समझना, तो ये सब चीज़ें दीन में गुलुब हैं। जिस तरह इनके मकाम में ज़्यादती गुलुब है, इसी तरह इनके मकाम में कमी भी गुलुब है। वो तफरीत, यानी इनके मकाम में कमी, इंसान उलमा का ध्यान ही ना रखे। हदीस मुबारक है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लैस मिन्ना मन लम यरहम सगीरना व लम युअख्खिर कबीरना व लम यारिफ लिआलिमिना हक्का। जो बंदा अपने बड़ों की इज्जत ना करे, जो बंदा अपने छोटों पर रहम ना करे, और जो बंदा अपने उलमा का हक़ ना पहचाने, उसका हमसे कोई ताल्लुक़ नहीं है। तो अब लोग उलमा का हक ना यानी तफरीत, यानी उलमा को आम लोगों की तरह समझना शुरू कर दें। भाई उलमा अल्लाह का दीन पेश करने वाले हैं, तो उनकी बड़ी अहमियत है। अगर वो अल्लाह का सही दीन पेश करते हैं और दुनियावी मफादात उनके सामने नहीं है, तो नबियों वाला काम है, नबवी मिशन है। अलउलमा वरसतुल अंबिया, ऐसे उलमा नबियों के वारिस हैं, और ऐसे उलमा के लिए जो लोगों को खैर सिखाते हैं, सरासर खैर सिखाते हैं, और उनका मकसद लिल्लाहियत है, लोगों को अल्लाह का दीन सिखाना, अल्लाह की बात लोगों तक पहुँचाना, ऐसे उलमा के लिए तो ज़मीन व आसमान और ज़मीन व आसमान के हर मखलूक दुआ करती है। आसमानों में उड़ने वाले परिंदे और पानी में चलने वाली मछली और हर चीज़, हत्ता नमलतफ़ी जहरीहा, हत्ता के अपने बिल में चूंटी, तो ये भी उलमा के लिए जो हैं वो दुआ करते हैं अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला इन पर रहम कर। तो इनको इनके मकाम से फरूतर कर देना और इनको मजाक का निशाना बनाना, मुनाफिकीन का तरीक़ेकार ये था कि मुनाफिकीन तजहीक का, इस्तेहज़ा का निशाना बनाते थे सहाबा को,
وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ، جب ان سے کہا جاتا ہے ایمان لاؤ جس طرح لوگ ایمان لائے ہیں، یعنی صحابہ ایمان لائے ہیں، تم بھی اس طرح ایمان لاؤ، جب منافقین سے کہا جاتا ہے قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَا، تو وہ کہتے ہیں ہم اس طرح ایمان لائے جس طرح بے وقوف لوگ ایمان لائے. یہ تو بے وقوف لوگ ہیں، ان کو زمانے کا کیا پتہ، یہ تو تجارت کاروبار سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے یہ اپنی انہوں نے دنیا بنا لی ہے، تو یہ بس وہ عبادت کے نام پر، یہ اللہ کے نام پر بس یہ اللہ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ان کو دنیا کا کیا پتہ ہے، تو ان کو بے وقوف کہتے تھے. تو اللہ فرماتے ہیں لا انہم هم السفہاء، خبردار یہی بے وقوف ہیں، ولیکن لا یعلمون، لیکن یہ لوگ جانتے نہیں ہیں. تو افراط اور تفریط دونوں غلط ہیں. جی یہ وہ تہجد وغیرہ میں انسان اگر اونچا پڑھے، اور جو لوگ دیکھیں اگر تو لوگوں کو جگا سکے تو جگا لے، لیکن اگر لوگوں کو لوگ نہیں جاگتے، لوگ نہیں پڑھنا چاہتے، لیٹ سوئیں، ہاں ہاں تو پھر تو یہی قرآن کا حکم ہے نا، یہی قرآن کا حکم ہے کہ درمیانے آواز کے ساتھ پڑھو. ترغیب دینے کے لیے وہ ٹھیک ہے، لیکن اگر وہ نہیں اٹھتے تو پھر انسان تنگ کرنے کے لیے تو اونچی آواز سے نہیں پڑھے گا نا. یہ انسان کے بعد ویسے انسان کو اٹھانا چاہیے گھر والوں کو، بلکہ حدیث میں تو یہاں تک آتا ہے کہ شوہر اٹھے تو اپنی بیوی کو جو ہے نا وہ چھینٹے مارے چہرے پر، اور اس کو جو ہے نا پیار محبت سے اٹھائے، بیوی اٹھے تو وہ شوہر کو جو ہے وہ اٹھائے رات کے قیام کے لیے، تو وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن اگر وہ نہیں اٹھتا کوئی، تو اب وہ کہے کہ ٹھیک ہے جی، میں نے تو نیکی کرنی ہے، میں نے تو اونچی آواز سے قرات کرنی ہے، تو یہ کوئی نیکی نہیں ہوگی. درمیانہ اس میانہ روی اختیار کر، تو یعنی دیکھیں دینی معاملات میں میانہ روی ہے، تو دنیاوی معاملات میں بھی میانہ روی ہے، تو ہمارا دین میانہ روی کا دین ہے، اس میں غلوب نہیں ہے، شدت نہیں ہے، شدت انسان کو غلط طرف لے جاتی ہے. تو اپنے دین میں غلوب نہ کرو اور اللہ پر حق کے علاوہ کچھ نہ کہو. انما المسیح عیسی بن مریم رسول اللہ، سوائے سے کہ نہیں مسیح عیسیٰ بن مریم اللہ کے رسول ہے، اللہ کا کلمہ ہے جو اللہ نے مریم میں ڈالا اور اللہ کی طرف سے روح ہے. تو حضرت عیسیٰ بن مریم کے بارے میں چونکہ عیسائی غلوب میں مبتلا تھے، وہ حضرت عیسیٰ کو اللہ یا اللہ کا بیٹا کہتے تھے، جیسے اللہ نے قرآن کریم میں ذکر کیا ہے وقالت الیہود عزیر ابن اللہ وقالت النصارى المسیح ابن اللہ، یہودیوں نے حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا قرار دیا، عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا قرار دیا. اور قرآن کریم میں یہ بھی ہے کہ عیسائیوں کے بعض گروہ تو اللہ کا بیٹا نہیں، اللہ ہی کہتے تھے. لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم، ان لوگوں نے کفر کیا جنہوں نے کہا اللہ وہ تو مسیح ابن مریم ہی اللہ ہیں، ولیعاذ باللہ. اور بعض لوگوں کا عقیدہ یہ تھا کہ تین ہیں اور حقیقت میں ایک ہیں، تو اللہ نے ان کا بھی ذکر کیا قرآن میں لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ، ان لوگوں نے بھی کفر کیا جنہوں نے کہا کہ اللہ تین میں سے ایک ہیں، یعنی ایک پھر وہ جبریل یا حضرت مریم اور ایک حضرت عیسیٰ. تو مختلف عقائد تھے، تو یہ ساری غلوب کی صورتیں. تو فرمایا مسیح عیسیٰ بن مریم، حضرت عیسیٰ بن مریم کو ایک تو مسیح قرار دیا. مسیح کا مطلب کیا ہے؟ مسیح کا مطلب یا تو یہ مسح سے ہے، ہاتھ پھیرنا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے حکم سے ہاتھ پھیر کر مادہزاد اندھوں کو ٹھیک کر دیتے تھے اللہ کے حکم سے، یا کوڑی کے مریضوں کو اللہ کے حکم سے ٹھیک کر دیتے تھے. وَأُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ وَأُحْيِي الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللَّهِ، میں مادہزاد اندھے کو اور کوڑی کے یا پھل بہری کے مریض کو ٹھیک کر دیتا ہوں اللہ کے حکم سے، اور میں مردوں کو زندہ کر دیتا ہوں اللہ کے حکم سے. تو اس معنی میں سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو مسیح بھی کہتے ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نام عیسیٰ ہے اور ان کا لقب مسیح ہے، قرآن کریم میں کئی جگہ پر آیا ہے. حضرت مریم کو جب بشارت ملی فرشتوں سے اذ قالت الملائکۃ یا مریم ان اللہ یبشرک بکلمۃ منہ اسمہ المسیح عیسیٰ ابن مریم، اللہ آپ کو اپنے کلمے کی بشارت دیتے ہیں جو اللہ کی طرف سے ہوگا اور جس کا نام مسیح عیسیٰ بن مریم ہوگا. تو حضرت عیسیٰ کا نام عیسیٰ اور مسیح، تو مسیح کا مطلب ہاتھ پھیرنے والا، اللہ کے حکم سے لوگوں کو ٹھیک کرنے والا. بعض علماء کہتے ہیں کہ مسیح یہ سیاحت سے ہے، یعنی اللہ کے راہ میں سفر کرنے والا،
और सफ़र कर कर के लोगों के पास जा जा कर लोगों को दावत देने वाला, अल्लाह की दावत के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करने वाला, तो ये मसीह, तो ये अच्छे मानों में है और ये बड़ा बड़ा अच्छा नाम है और बड़ा पसंदीदा इसका अच्छे माने हैं। सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम मसीह हैं, मसीहुल हुदा, हिदायत के मसीह हैं, मसीहा। मुसलमानों का अकीदा है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को उठा लिया गया आसमानों पर और वो कुर्ब क़यामत उतरेंगे, जैसे कुरान हदीस से पता लगता है। ईसाई वो हज़रत ईसा के कुर्ब क़यामत आने के कायल हैं, अगरचे वो समझते हैं कि हज़रत ईसा को शहीद कर दिया गया था, लेकिन अब उनका अकीदा ये है कि दोबारा ज़िंदा हो गए थे कुछ देर बाद फिर, तो उनका भी अकीदा ये है कि हज़रत ईसा कुर्ब क़यामत आएंगे, वो भी हज़रत ईसा के आने के मुंतज़िर हैं मुसलमानों की तरह ईसाई भी। यहूदी जो है उनकी किताबों में भी है कि कुर्ब क़यामत मसीहा ने आना है, लेकिन वो दज्जाल को जो है वो मसीहा समझेंगे। दज्जाल जो है उसका भी लक़ब मसीह है, दज्जाल को भी मसीह कहते हैं, जिस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें दुआएं सिखाई हैं जिनमें दज्जाल से फितने, दज्जाल के फितने से बचने की दुआ हमें सिखाई है, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अज़ाबिल क़ब्र व अऊज़ु बिका मिन अज़ाबि जहन्नम व अऊज़ु बिका मिन फितनतिल मसीहिद दज्जाली وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم। हर नमाज में दुआ करनी चाहिए, बहुत ज़बरदस्त दुआ है। तो इसमें وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ आप पढ़ते थे और हमें भी सिखाई कि मैं अल्लाह की पनाह में आता हूँ मिन फितनत المسيح الدجال, मसीह दज्जाल के फितने से। तो दज्जाल का लक़ब भी मसीह है, तो दज्जाल को ग़लत तौर पर मसीहा समझा जाएगा, यानी वहाँ मसीह से मुराद वो बहुत ज़्यादा सफ़र करना। तो दज्जाल के बारे में आता है अहादीस मुबारका में कि दज्जाल जो है ये बड़ा सफ़र करेगा लोगों को गुमराह करने के लिए, ये पूरी दुनिया में घूमेगा और हर जगह जाने की कोशिश करेगा, लेकिन ये कई जगहों पर जा नहीं सकेगा, ये यानी मक्का मदीना में जा नहीं सकेगा, लेकिन ये हर जगह जाने की कोशिश करेगा, वहाँ फरिश्ते होंगे जो इसे रोकेंगे। तो दज्जाल को भी जो है वो मसीह कहते हैं। ये यहूदी कहते हैं कि मसीह आया, मसीह आया। वो असल में यानी यहूदी ईसाई मुसलमान तीनों मसीहा के इंतज़ार में हैं, तो लेकिन यहूदी जो है वो दज्जाल को अपना मसीहा समझेंगे और दज्जाल के पीछे लग जाएंगे। चलें, बात ये हो रही थी कि हज़रत ईसा का लक़ब मसीह है, हज़रत ईसा जो हैं ये मसीहुल हुदा हैं, और वैसे मसीह दज्जाल को भी कहते हैं, वो मसीहुल ज़लाला है, उसको ग़लत तौर पे मसीहा समझा जाएगा। तो हज़रत ईसा के बारे में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हज़रत ईसा के बारे में हक़ ये है कि वो अल्लाह के रसूल हैं, अल्लाह का कलमा है जो अल्लाह ने मरियम में डाला, और अल्लाह की तरफ से रूह हैं। तो हज़रत ईसा के बारे में गुलू करके अल्लाह के कलमा से ये समझते हुए कि वो अल्लाह की सिफ़त, जो अल्लाह का कलमा है, तो उसी कलमा ने मुजस्म सूरत इख्तियार कर ली, तो वो अब अल्लाह का जुज़ हैं और वो अल्लाह से अलग नहीं हैं, तो ये बहुत बड़ा मुग़ालता है, ये गुलूब है सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में। इसी तरह रूहुल्लाह और अल्लाह की तरफ से रूह के हवाले से ये अकीदा रखना कि वो अल्लाह की रूह हैं और अल्लाह का जुज़ हैं, तो ये बहुत बड़ा मुग़ालता है, बहुत बड़ा धोखा है जिसमें शैतान ने मुब्तला किया हुआ है। तो गुलूब का शिकार नहीं होना चाहिए। हज़रत ईसा अल्लाह के रसूल हैं, यानी वो इंसान हैं, अल्लाह के मखलूक हैं, और अल्लाह ने उन्हें नबी और रसूल बनाया है, और ये इंसानियत की मेराज है, ये सबसे बुलंद मकाम है अल्लाह का नुमाइंदा होने का, अल्लाह का रसूल, अल्लाह का भेजा हुआ, और अल्लाह के कलमा हैं। इससे मुराद ये है कि अल्लाह ने उन्हें कलमा कुन से पैदा फरमाया है, और अल्लाह की तरफ से रूह हैं से मुराद है कि अल्लाह ने उनमें रूह फूंकी है। अगरचे बाकी इंसान, जैसे मैंने उसने ज़िक्र किया था पिछले लेक्चर में, कि बाकी इंसान वो भी अल्लाह के कलमा कौन से पैदा हुए हैं, अगरचे वो माँ बाप से पैदा होते हैं, वो भी जब अल्लाह का हुक्म कौन होता है तो वो पैदा होते हैं और उनके अंदर जान आती है, जब रूह फूंकी जाती है उनके अंदर, तो वो उनके अंदर रूह आती है और वो ज़िंदा होते हैं। तो बाकी इंसान भी, उनमें भी अल्लाह की तरफ से ही रूह है, और वो भी
अल्लाह के हुक्म से ही पैदा होते हैं। हज़रत ईसा को बतौर ख़ास कलीमतुल्ला और रूहुल्ला कहा गया, तो इसमें हज़रत ईसा की एक ख़ास फजीलत है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हज़रत ईसा बाकी लोगों के मुकाबले में कलीमतुल्ला हैं और वो रूहुल्ला हैं तो उनके अंदर कोई खुदाई सिफात आ गई हैं या वो अल्लाह के का कोई जुज़ बन गए हैं। ये बहुत मुग़ालता है जिसके अंदर नहीं पड़ना चाहिए, ये गुलू है और इस गुलू से अपने आप को बचाना चाहिए। तफसीरों में आप देखें तो कलीमतुल्ला और रूहुल्ला, अल्लाह की तरफ से रूह से यही मुराद लिया गया कि अल्लाह का कलमा कुन हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने हज़रत मरियम तक पहुँचाया, अल्लाह की रूह जो अल्लाह के हुक्म से सैयदना जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने हज़रत मरियम में फूंकी, गोया कि इसी रूह ने आप समझिए कि नुतफ़े के कायम बाप के नुतफ़े के कायम मुकाम होकर इस रूह ने ही हमल की शक्ल इख्तियार की, अल्लाह के हुक्म से ये रूह फूंकी गई। हमारी अम्मा बनता है इमरान अल्लती अहसनत फ़र्जहा फनफ़खना फ़ीही मिन रूहिना। तो ये कलीमतुल्ला और रूहुल्ला से मुगालते में नहीं आना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा इसको मुश्तबे समझ लीजिए। बस अल्लाह ने हज़रत ईसा को कलीमतुल्ला और रूहुल्ला कहा है, तो अगर नहीं समझ आती तो इंसान कहे कि आमनतु बिल्लाहि व रसूलिही, मैंने ज़िक्र किया था पहले कि अहादीस मुबारका से पता लगता है कि अगर एक इंसान को समझ ना आ रही हो हकीकत हाल की और इंसान मुगालते का शिकार हो रहा हो तो इंसान को फिर अपना जेन वहाँ रोक देना चाहिए और इंसान को शैतान के हाथों में खेलना नहीं चाहिए कि शैतान उसे जहाँ ले जाए इंसान का जेन उधर ही घूमना शुरू कर दे। इंसान को शैतान के बारे में जो है वह इंसान आउज़ बिल्ला पढ़े, आउज़ बिल्ला ही मैंने शैतान रजीम अपने दिल में बाईं तरफ फूँके 3 दफ़ा और इंसान के आमनतु बिल्लाहि व रसूलिही, मैं अल्लाह पर अल्लाह के रसूलों पर ईमान लाता हूँ, अल्लाह और अल्लाह के रसूलों के की बातों पर मुझे यकीन है, जो अल्लाह और अल्लाह के रसूलों ने फरमाया है मेरा उस पर ईमान है, और इंसान अपने आप को शैतान के वसवसों से बचाने की कोशिश करे। मुश्तबे की हमने तफसीलात में नहीं जाना होता, हमने मुश्तबे पर बस ईमान लाना होता मोटा मोटा। तो यही अल्लाह ने यहाँ फरमाया फ़ामिनु बिल्लाहि व रसूलिही, बस ईमान लाओ अल्लाह पर अल्लाह के रसूलों पर। अगर समझ आ जाती है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं समझ आती तो बस कहो आमनतु बिल्लाहि व रसूलिही, मैं अल्लाह अल्लाह के रसूलों पर ईमान रखता हूँ। वला तकूलु सलासा, और ना तुम कहो तीन, तीन का दावा ना करो। ये तीन का दावा ये तो ईसाइयों के यहाँ है, ईसाई हज़रत ईसा को अल्लाह को तीन में से एक समझते हैं, एक हज़रत ईसा को और एक हज़रत मरियम या हज़रत जिब्रील रूहुल कुदस को। हालांकि हज़रत जिब्रील हों, हज़रत मरियम हों, हज़रत ईसा हों, सब अल्लाह की मखलूक हैं। मल मसीह इब्न मरियम इल्ला रसूल क़द खलत मिन क़ब्लिही रसूल व उम्मुहु सिद्दीक़ा, मसीह इब्न मरियम का सबसे बुलंद मकाम रिसालत का है, इससे बुलंद मकाम नहीं है, उनमें कोई खुदाई सिफ़त नहीं है। क़द खलत मिन क़ब्लिही रसूल, उनसे पहले बहुत से रसूल गुजर चुके हैं। वह उम्मुहु सिद्दीक़ा, और उनकी माँ का सबसे बुलंद मकाम किसका है? सिद्दीकियत का। और सिद्दीकियत का जो मकाम है वो क्या है? वो नबूवत और रिसालत से नीचे है। हर नबी, देखिए हर रसूल नबी होता है लेकिन हर नबी रसूल नहीं होता, हर नबी सिद्दीक होता है लेकिन हर सिद्दीक नबी नहीं होता। तो सिद्दीकियत ये नबूवत के बाद का दर्जा है। तो औरतों में से कोई औरत नबी या रसूल नहीं बन सकती, और ना नबी और रसूल बनी है। अल्लाह ने नबी और रसूल बनाए तो मर्दों में बनाए हैं। अमा अरसलना मिन क़ब्लिका इल्ला रिजालन नूही इलैहिम मिन अहलिल क़ुरा, हमने आपसे पहले जो भी नबी भेजे मर्द थे और वो बस्तियों वाले थे जिनकी तरफ हम वही करते थे। तो हज़रत मरियम रसूल नहीं थी, हज़रत मरियम पर अल्लाह की वही हुई है, अल्लाह ने फरिश्तों के ज़रिए वही की, अल्लाह ने हज़रत मरियम से ख़िताब किया, हज़रत मरियम को हिदायत दी, जिसको कुरान में जिक्र है वैद क़ालत मलाइकतु या मरियम इन्नल्लाहा अस्तफाकी वतहहरकी वस्तफाकी अला निसाइल आलमीन, जब फरिश्तों ने कहा कि या मरियम अल्लाह ने आपको चुन लिया है, वतहहरकी अल्लाह ने आपको पाक कर दिया है, वस्तफाकी अला निसाइल आलमीन, और अल्लाह ने आपको तमाम जहान वालों पर जो है वो तमाम जहान की औरतों में आपको चुन लिया है, आपको फजीलत दी है। तो अल्लाह ने फरिश्तों के ज़रिए हज़रत मरियम से ख़िताब किया, हज़रत मरियम को बशारत मिली फरिश्तों के ज़रिए, वह क़ालतिल मलाइकतु या मरियम इन्नल्लाहा युबशिरुकि बिकलिम। तो अब इस बशारत से यह फरिश्तों के ज़रिए जो हज़रत मरियम को पैगाम मिला, तो इसका मतलब है कि वो नबी हैं? नहीं।
अल्लाह की वही, अल्लाह की तरफ से पैगाम आए, अल्लाह की तरफ से दिल में कोई बात डाली जाए, ये फरिश्तों, ये डायरेक्ट भी होता है, फरिश्तों के ज़रिए भी होता है, लेकिन इस्तिलाहन ये नबियों के साथ है, वो इस्तिलाही वही होती है, इस्तिलाही इल्का और इल्हाम होता है। लेकिन अल्लाह का ये इल्का और इल्हाम या फरिश्तों को भेजना ये ज़रूरी नहीं है कि ये नबियों के साथ ही हो, ये नबियों के अलावा भी हो सकता है, उसको लुगवी वही आप कह सकते हैं, इस्तिलाही वही नहीं होगी वो। जैसे हज़रत मूसा की वालदा के बारे में आता है, वाउहैना इला उम्मी मूसा अन अर्ज़िई, हमने मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा को वही की कि हज़रत मूसा को दूध पिलाएं। अब यहाँ लफ्ज़ वही है, इस वही से मुराद इस्तिलाही वही नहीं है वो जो नबियों और रसूलों पर होती है, ये से मुराद लुगवी वही है। वरना तो अगर हम इससे इस्तिलाही वही मुराद लें कि हज़रत अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा की वालदा को वही की, तो फिर हमें, फिर हज़रत मूसा की वालदा छोड़िए, फिर तो हमें जानवरों को भी नबी मानना पड़ेगा। कुरान करीम में शहद की मक्खी के हवाले से है, वाउहा रब्बुका इलन नहली अन तत्खिज़ी मिनल जिबाली बुयूतन व मिनश शजरि व मिम्मा यारिशून, कि आपके रब ने तो शहद की मक्खी को वही की, तो यहाँ भी फिर वही से इस्तिलाही वही मुराद लेनी पड़ेगी। कुरान करीम में वही का लफ्ज़ जो है वो हमेशा इस्तिलाही वही के माने में नहीं आता, कई दफ़ा लुगवी तौर पर अल्लाह का पैगाम, अल्लाह अपना पैगाम अपने किसी मखलूक तक पहुँचाएँ, लुगवी तौर पर इसके लिए भी वही का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। वही के लफ्ज़ी माना है कि किसी को बड़े तेज़ और खुफिया तरीके से कोई ख़बर दे देना, ये लुगवी माना वही का। तो ज़रूरी नहीं है कि जिसके लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल हो तो वो नबी होता है, रसूल होता है, वो इस्तिलाही वही हो तो वो नबी और रसूल होता है, और वो सिर्फ मर्द हैं इंसानों में और वो बस्तियों वाले हैं। तो हज़रत मरियम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खुशखबरियाँ दी हैं फरिश्तों के ज़रिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन तक अपने पैगाम पहुँचाए हैं, तो उससे हज़रत मरियम नबी नहीं बन गई, रसूल नहीं बन गई। हज़रत मरियम का सबसे बुलंद मकाम सिद्दीकियत का है, वह उम्मुहु सिद्दीका, उनकी माँ सिद्दीका हैं। वरना फिर जैसे मैंने जिक्र किया कि हमें हज़रत मूसा की वालदा को भी नबी मानना पड़ेगा, फिर हमें शहद की मक्खी को भी, बल्कि उससे आगे बढ़कर हमें आसमान ज़मीन बेजान चीज़ों को भी वही मानना पड़ेगा, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया ज़मीन के बारे में कि यौम इज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा बिअन्ना रब्बका अवहालहा, कि क़यामत के दिन ज़मीन अपनी ख़बरें बयान करेगी क्योंकि आपके रब ने उसे वही की होगी। इस तरह आसमान के बारे में कुरान करीम में है, वाउ फ़क़ाहुन्ना सबा समावात फ़ी यौमैनी वाउ हाफ़ी कुल्ली समाइन अमरहा, अल्लाह ने हर आसमान में अपना हुक्म वही किया। तो वही से ये मुग़ालता ना हो कि ये जिसको वही होती है वो अल्लाह का नबी और रसूल बन जाता है। तो हज़रत मरियम जो हैं वो नबी नहीं हैं, वो सिद्दीका हैं। तो जो जिसका मकाम है उसको उसी मकाम पर रखना चाहिए और उसकी वो फजीलत हमारे जहनों में होनी चाहिए, नबियों से और नेक लोगों से मोहब्बत हमारे दीन का हिस्सा है, लेकिन ये मोहब्बत हमारे अंदर गुलूब पैदा ना कर दे। वला तकूलु सलासा, तीन ना कहो, इन्तहु खैरल लकुम, बाज़ आ जाओ ये ज़्यादा बेहतर है तुम्हारे लिए, इन्नमल्लाहु इलाहुन वाहिद, सवाए इसके कि नहीं अल्लाह वो तो एक ही माबूद है, लहू माफ़िस समावाती व माफ़िल अर्ज, पाक है, सुबहानहु अन यकून लहू वलद, वो पाक है अन यकून लहू वलद, इससे कि उसकी औलाद हो, अल्लाह औलाद से भी पाक है। जब अल्लाह के लिए सुबहाना का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, सुबहान अल्लाह या सुबहाना, तो गोया के अल्लाह को ऐब से पाक करार देने के लिए ये इस्तेमाल होता है। तो अल्लाह फरमाते हैं अल्लाह पाक हैं इससे कि अल्लाह की औलाद हो, यानी अल्लाह के लिए औलाद होना ये नक्स है। तो अल्लाह हर किस्म के ऐब और नक्स से पाक है। अल्लाह के लिए औलाद होना ये क्यों ऐब और नक्स है? इंसान के लिए तो औलाद होना ये तो बड़ी नेमत की बात है और बड़ी एक फ़ख्र की बात होती है और इंसान बड़ा खुश होता है, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए औलाद होना ये ऐब की बात है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो लोग अल्लाह के लिए औलाद मुकर्रर करते हैं तो दर हकीकत ये लोग अल्लाह रब्बुल आलमीन को गाली देते हैं, वलियाज़ बिल्लाह, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की शदीद तोहीन करते हैं। और अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि जो लोग अल्लाह के लिए औलाद होने का दावा करते हैं तो इस दावे पर आसमान
फट पड़ सकते हैं, करीब हैं कि आसमान फट पड़े, ज़मीन शक हो जाए, पहाड़ रेज़ा रेज़ा हो जाएँ, अंदाउल रहमानी वलदा, कि लोग अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए औलाद मुकर्रर करें, ये छोटी बात नहीं, बहुत बड़ी बात है। तकादु समावातु यतफत्तरना मिन्हु वतन्शक्कुल अर्ज़ु वतखिर्रुल जिबालु हद्दा अंदाउल रहमानी वलदा वमा यंबगी लिर्रहमानी अन यत्तखिज़ा वलदा, रहमान के तो लायक नहीं है उसकी औलाद हो। असल में अल्लाह के लिए औलाद मुकर्रर करना एक तो ये बदतरीन शिर्क है, क्योंकि जो औलाद होती है वो अपने माँ बाप की शख्सियत का परताव होती है, वो यानी उनकी वही जिन्स होती है जो माँ बाप की हो, तो अगर अल्लाह माफ़ करे अल्लाह के लिए औलाद मुकर्रर की जाए तो वो अल्लाह ही हो सकती है, अल्लाह की औलाद माबूद ही हो सकती है, वो माबूद के अलावा कुछ नहीं हो सकती। फिर ये है कि औलाद जो है वो तकमील करती है माँ बाप की, बाप की तकमील करती है, और बाप की कमज़ोरी की दलील है, तो मखलूक तो कमज़ोर है, मखलूक तो अपने आप को कमज़ोर समझती है, और मखलूक तो समझती है कि मुझे जवाल है, और तो औलाद होगी तो मेरी जानशीन होगी, मेरे नाम को ज़िंदा रखेगी, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए कितना ही बदतरीन तसव्वुर है, बदतरीन शिर्क भी है और बदतरीन तसव्वुर भी है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए ये गाली है। हदीस मुबारक में आता है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इब्ने आदम मुझे मेरी तकजीब भी करता है और मुझे गाली भी निकालता। उसका मेरी तकजीब करना ये है कि वो कहता है कि अल्लाह ताला हमें मरने के बाद दोबारा उठा नहीं सकते, हालांकि अल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह के लिए कोई मुश्किल नहीं है, अल्लाह मरने के बाद दोबारा, अल्लाह ने पहले पैदा किया है, अल्लाह दोबारा पैदा करे। ये तकजीब है अल्लाह रब्बुल आलमीन, अल्लाह को जुटलाना है, और अल्लाह को गाली देना क्या है कि इब्ने आदम कहता है कि अल्लाह की औलाद है, हालांकि अल्लाह की कोई औलाद नहीं है, अल्लाह की तो बीवी नहीं है। तो अल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह इससे पाक है कि उसकी औलाद हो, वो हज़रत ईसा को अल्लाह की औलाद करार दिया जाए या वो हज़रत उज़ैर को अल्लाह की औलाद करार दिया जाए, और ये सिर्फ यहूदियों ईसाइयों ने नहीं किया ये काम, यही काम मुश्रिकीन ने मक्का ने किया, फरिश्तों को अल्लाह की औलाद मुकर्रर कर दिया, फरिश्तों को अल्लाह की बेटियाँ बना दिया, और ये काम यहूदों नसारा और मुश्रिकीन ने मक्का ने नहीं किया, उनसे पहले बहुत सी कौमों ने भी किया। وقالت اليهود زير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل, ये इनकी मुँह की बातें हैं और ये अपने से पिछले कौमों की मुशाबियत करते हैं, पिछली कौमों के भी इस किस्म के उल्टे सीधे अकायद थे। हमेशा से अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौहीन और अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारे में ये रवैया लोग पेश करते रहे हैं शैतान के दाव में आकर। तो अल्लाह कहते हैं कि अल्लाह पाक है इससे कि अल्लाह की औलाद हो। लहू माफ़ी समावाती व माफ़िल अर्द, अल्लाह के लिए तो जो कुछ आसमानों में है जो कुछ ज़मीन में है वो अल्लाह का है, यानी औलाद होना ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की शरीक होगी। अगर औलाद हो, औलाद होना गोया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का नक्स होगा, जवाल होगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की औलाद होगी, तो ये चीज़ें अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए कितना बड़ा ऐब है। अल्लाह फरमाते हैं अल्लाह को औलाद की क्या ज़रूरत है जब अल्लाह के लिए ज़मीन व आसमान और हर चीज़ अल्लाह की है। سورة بقرة میں کل پہلا پارہ تراویح میں سنا تو وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه له ما في السماوات وما في الارض كل له قانتون, وہاں بھی وہی بات ہے, انہوں ان بدبختوں نے کہا کہ اللہ کی اولاد ہے, اللہ کہتے ہیں اللہ اسے پاک ہیں, لہو ما فی السماوات و ما فی الارض, اللہ کو اولاد کی کیا ضرورت ہے, زمین و آسمان کی ہر زمین و آسمان اللہ کے ہیں, زمین و آسمان کی ہر چیز اللہ کی ہے, اور یہاں بھی وہی انداز ہے, لہو ما فی السماوات و ما فی الارض, ہر چیز اللہ کی ہے, اللہ کو اولاد کی کیا ضرورت ہے, اللہ میں کیا کمی ہے, اولاد تو کمی کی دلیل ہوتی ہے, زوال کی دلیل ہوتی ہے, وکفا باللہ وکیلا, اور کافی ہے اللہ تعالیٰ کارساز, بگڑی بنانے والا, مشکل کشائی کرنے والا, وکیلا کا مطلب ہر مسئلہ حل کرنے والا, بگڑی بنانے والا, مشکل کشائی کرنے والا, حاجت روائی کرنے والا, تو اللہ ہی ہیں جو حاجت روا ہیں, مشکل کشا ہیں, اور اللہ پر ہی توکل ہونا چاہیے, اللہ کے علاوہ کوئی اور نہ مشکل کشا ہے نہ حاجت روا ہے, نہ اللہ کے علاوہ کسی اور پر توکل ہو سکتا ہے۔